आप सभी का स्वागत है दोस्तों एक और मेरे न्यू व्लॉग वीडियो में। तो दोस्तों इधर देख सकते हैं आप लोग, मेरे को आज काम मिला है बैला चराने का। इधर नज़ारा ही देख सकते हैं, हरा भरा दिख रहा है एकदम। बादल छाया हुआ है, कभी कभी घाम भी कर रहा है, नहीं पता अब क्या करेगा, घाम करता है छाया भी करता है। और आप सभी को मैं बताना चाहूँगा आज हरेली तिहार है, तो आप सभी को हरेली तिहार की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों इधर देख सकते हैं आप लोग, नज़ारा ही नज़ारा है घाम में।